देखो देखो, ये लड़का ओए शमशान भाई में साहब, ये आके लड़का क्या कब्र को कर रहा है खोदकर मरी शमशान हुई में लड़की आके? के साथ गंदी हरकत ओ करता भाई था। साहब, और ये आज क्या भी कर इस रहा है? गंदी शमशान हरकत घाट कर में रहा है। एक जवान औरत की कब्र दिया गया और ओए यह आदमी भाई सभी लोगों साहब, की चले जाने के बाद उस मरी ये हुई औरत कब्र के में साथ आके गंदी गंदी हरकत हरकतें करने वाला करता है है। और आकर उस कब्र को खुदाई करने लगते हैं और वो जल्दी खोद जल्दी रहा मिट्टी है। को हटाने लगते हैं। और कुछ देर खुदाई अरे करने के भाई बाद साहब, ये लड़की की क्या कर बॉडी रहा है? दिखाई देती है और लड़का बॉडी बॉडी के निकल ऊपर गई? मिट्टी अरे को भाई हटाने लगते साहब। हैं ताकि आज भी लड़की के साथ मजा ले सके। लेकिन आज इस लाश ओ ने कुछ भाई साहब, ये ऐसा क्या किया जिसे करता था? देखकर सच में वीडियो लास्ट आपके तक रोंगटे देखना। खड़े हो जाएगी। लेकिन उससे पहले रुक जाओ बेटे, अगर अभी कोई लड़की इस शॉट में डांस कर रही होती तो तुम सब खुशी खुशी लाइक लाइक सब्सक्राइब कर देते, सब्सक्राइब कर लेकिन आज देना, मेरे लिए नहीं करोगे क्या? कमेंट भी और कर कमेंट देना। में मेरे स्वामी श्री राम का नाम भी लिख देना, तुम्हारा आगे का समय अच्छा आएगा। जैसे ही मिट्टी हटाए उस लाश की एक हाथ ने ओ लड़के भाई का हाथ साहब, पकड़ लिया ओ और भाई आत्मा साहब बोलता है जिंदा तू हो इतना गया। बेशर्म कैसे हो सकता है, तुझे भी आज लाश मेरे साथ जिंदा मरना कैसे हो पड़ेगा। गई?